फाइनली मैं ये वादी क्रॉस कर चुका हूँ और अब मुझे इस तरफ़ बढ़ना है देखते हैं आगे क्या मंज़र मिलते हैं कुदरत के इंसान अपनी मेहनत पे यकीन करे तो उसे उतना ही मिलता है जितनी वो मेहनत करता है लेकिन वो अगर ख़ुदा के फ़ज़ल पर यकीन करे तो उसे उसकी हसीियत से कहीं ज़्यादा मिलता है यही क्योंकि मैंने खुदा पे भरोसा किया इसीलिए खुदा ने मुझे अपनी हसीयत से ज्यादा फायदा पहुँचाया और कई हसीन मुनाजिर देखने अल्लाह अन करीब मुझे एक और वादी का नज़ारा मिलने वाला है तो मुताबिक ये एक वसी और हमार वादी होगी हाँ जी ये चीज़ मिली है ये इंडिकेटर है सेम इसी तरह एक पीछे भी इसी तरह का इंडिकेटर बनाया गया था जो मुझे आते हुए तो नज़र नहीं आया लेकिन इस तरफ देखने से नज़र आया था मेरे ख़्याल में मस्जिद बस करीब ही है जी ये एक बिल्डिंग है मैप से चेक करना पड़ेगा कि आया यही मस्जिद है या फिर इससे आगे है अगर यही है तो फिर लेक्स काफ़ी करीब रह गई हैं कुछ लोग कह रहे थे कि शायद मस्जिद में कुछ लोग इबादत की गर्ज से होंगे देखते हैं कि कोई मिलता है या नहीं मिलता सुनाओला भाई के पास आराम करने के बाद अभी मेरा फिर आराम है ग़ुलाम हुसैन के पास और इसी तरह बारिश हो रही है जिसकी एक मेन रीज़न है रुकने की और अभी मैं इन फिर आगे की तरफ बढ़ाऊँगा ताकि आज लेक्स तक पहुँच जाऊँ पहुँच जाऊँगा इन कहते हैं मस्जिद में आधे घंटे में पहुंचते हैं मतलब मैं डेढ़ घंटे में पहुँचूँगा असल में अब स्लो कुछ देर बराबर रोक में मकामी लोगों के साथ गपशप करने के बाद अब मैं आगे की तरफ बढ़ रहा हूँ बारिश रुक चुकी है दोबारा से और इस वक्त सूरज की रोशनी भी फैल रही है अल्लाह करे कि मौसम इस इतना ठंडा मीठा ही रहे नीचे वैली में बादल ऊपर की तरफ उठ रहे हैं बहुत ही खूबसूरत मंजर है अगेन एक और मेडो में शाम दाखिल हो चुका हूँ यह एक बहुत ही खूबसूरत मेडो है इसको क्रॉस करने के बाद उम्मीद है मैं मस्जिद तक पहुंच जाऊँगा मुताबिक इस वक्त मैं मस्जिद के काफ़ी करीब पहुंच चुका हूं। यहाँ से अलबत् नज़र नहीं आ रही असूला जितना डिस्टेंस रहता है मैप के मुताबिक नज़र आ जानी चाहिए थी बहर लिया है कि जो गरीबी होगी फाइनली मुझे मस्जिद नज़र आ गई और कुछ लोकल टूरिस्ट भी मौजूद हैं यहाँ ये बाप बेटी घूमने आए हुए हैं जिन्हें ये समझाना इतना ही, ही मुश्किल था कि मैं अकेला इधर रात कैसे गुजारूंगा अगर चलो कल हैं लेकिन दूर पहाड़ों में ये गेस्ट हाउस बना हुआ है जहाँ ज़रूरत ज़िंदगी की चीज़ें मौजूद हैं बर्तन मौजूद हैं इसी तरह कारपेट मौजूद है ताकि लोग लेक्स के करीब गेस्ट हाउस और मस्जिद मौजूद है और लकड़ी हर जगह मुझे बंदे मिल रहे हैं और यहाँ भी दो में मेज़बान मिल गए हैं जिन्होंने मेरे ख्याल में खालिद दूध की चाय बनाई है ना नहीं नहीं, नहीं, नहीं खालिद दूध से बना दिया कि जानवरों के दूध की पाउडर वाला है <laughs> सही पाउडर वाला है दूध की वो तो मेरे पास भी काफ़ी है फिर भी फ़ौरन चाय मिल जाना थैंक यू नाम क्या है आपका सदीक और आपका भाई फारूक फ़ारूक सदीक और फारूक भी ब्रा से हैं और ये लोकल होने के बावजूद ये लेक्स घूमने आए हुए हैं छुट्टियाँ वगैरह हैं आजकल आपको यानी छुट्टियाँ सही ये छुट्टियाँ किस चीज़ की हैं गर्मियों की छुट्टियाँ इधर गर्म इधर तो सर्दियों में नहीं छुट्टियाँ होनी चाहिए बीस दिन होता, दिन होता है अच्छा सर्दियों गर्मियों में सिर्फ बीस दिन होते हैं दो, दो महीने होते हैं सही आप आप नाइन्थ टेंथ में और ये नाइन्थ में सही कौन से स्कूल में सही आगे लेक्स कितना वक्त में कर लूँगा दो घंटे डेढ़ घंटा हाँ आप में अच्छा घंटे में कर लूँ ओ अल्लाह खैर इंशाल्लाह कर लूँ क्योंकि मस्जिद है यहाँ जहाँ लोग ख़ास कर इस मौसम में इबादत के लिए आते हैं अभी यहाँ कोई नहीं है लोग यहाँ स्टॉप से नीचे की तरफ जा चुके हैं और मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे इस मस्जिद में नमाज़ अदा करने का शर्फ़ हासिल हुआ है ये कुरान मजीद यहाँ मौजूद है ऊपर कुछ जाए नमाज़ मौजूद हैं सेम ये जैसे वो मोमबत्तियाँ वग़ैरह लगाने की जगह है इस तरह रोशनदान वग़ैरह मौजूद हैं यहाँ इबादत के लिए आते हैं बारिश शुरू हो चुकी है तकरीबन चार बज चुके हैं और मैं अभी तक ले तक नहीं पहुँचा जिस तरह का मौसम है शायद व्यू क्लियर ना हो लेकिन फिर भी क्योंकि डिस्टेंस काफ़ी कम रह गई है इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि अगर पहुँच ही गया हूँ तो फिर लेक्स पे ही कैंपिंग बेटर है वरना पीछे गेस्ट हाउस और मस्जिद मौजूद थे जहाँ रात गुजारी जा सकती थी सुकून से